यह बिल्ली दादी के लिए एक आम को खरीद लाती है। फिर दादी उसी आम को अपने खेत में लगा देती है। फिर कुछ समय बाद उसी आम से एक पौधा उगाता है और दादी और बिल्ली पौधे पर पानी को डालते हैं। अब धीरे धीरे आम का पौधा बड़ा हो जाता है और दादी और बिल्ली पेड़ से आमों को तोड़कर बाजार में बेचने निकल जाती है। लेकिन तभी कुछ हरामी बंदर आम के पेड़ पर आ जाते हैं और आम को तोड़कर नष्ट करने लगते हैं। फिर जब दादी और बिल्ली बाजार से वापस आती है तो बंदरों को देखकर बहुत गुस्से में आ जाती है और बंदरों को लाठी मार मार कर भगा देती है।